तो क्या आपको भी सीढ़ी चढ़ते वक्त या उठते बैठते आपके घुटनों से ऐसी आवाज आती है? हाय, मेरा नाम है विश्वजीत साहू और मैं हूँ एक सर्टिफाइड फिटनेस कंसल्टेंट। तो पहले चलिए ये जानते हैं कि ये जो नॉइज होती है, इसको लेके हमें घबराना चाहिए या नहीं घबराना चाहिए। अगर मेडिकल टर्मिनोलॉजी में देखा जाए तो ये जो क्रैकिंग, पॉपिंग या क्लिकिंग साउंड होता है बिटवीन आवर जॉइंट्स, इसको क्रेपिटस कहा जाता है। अब ये क्रेपिटस के जो नॉइज है, ये दो तरीके के होते हैं। एक है फिजियोलॉजिकल नॉइज, दूसरा है पैथोलॉजिकल नॉइज। तो पहले हम जानेंगे फिजियोलॉजिकल नॉइज के बारे में। 90% ऑफ द नी नॉइजेज जितनी होती हैं वो फिजियोलॉजिकल नॉइज होती है। अब ये फिजियोलॉजिकल नॉइज को लेके आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ना ही इसमें कोई पेन एसोसिएट होता है, ना ही ये आपके बॉडी के मूवमेंट को रेस्ट्रिक्ट करती है। अब चलिए ये जानते हैं कि ये फिजियोलॉजिकल जो नॉइज होती है, जो पेनलेस क्रैकिंग साउंड होती है जॉइंट से, वो होती क्यों है। मेन रीजंस ऑफ क्रैकिंग साउंड ये बताया जाता है कि ड्यू टू फॉर्मेशन एंड बर्स्टिंग ऑफ एयर बबल्स इन आवर सिनोवियल फ्लूइड। सिनोवियल फ्लूइड हमारे सिनोवियल जॉइंट्स में होती है, जैसे कि नकल जॉइंट्स और नी जॉइंट में। सिनोवियल फ्लूइड का प्राइमरी पर्पज है हमारे बोन्स के बीच में कुशन प्रोवाइड करना फॉर द ईजी मूवमेंट बिटवीन ईच अदर। अब जैसे हम रेगुलर मूवमेंट से थोड़ा ज़्यादा अपने जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं, विच लीड्स टू फॉर्मेशन एंड बर्स्टिंग ऑफ गैस बबल्स प्रेजेंट इनसाइड द फ्लूइड, which results in popping and clicking sound, जिसके लिए आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब जो दूसरा टाइप का नॉइज है वो है पैथोलॉजिकल नॉइज। पैथोलॉजिकल नॉइज इज एसोसिएटेड विद पेन, स्वेलिंग एंड जॉइंट डिफ्यूजन। सबसे जो कॉमन पैथोलॉजिकल नॉइज है वो है एसीएल इंजरी एंड मेनिस्कस टियर, व्हिच नीड्स इमीडिएट मेडिकल अटेंशन। अब नेक्स्ट जो रीज़न है पैथोलॉजिकल नॉइज का, वो है पटेला फेमोरल पेन सिंड्रोम। पटेला नी कैप को भी कहा जाता है। पटेला हमारे फीमर और तिबिया बोन के बीच में होता है। पटेला के नीचे एक कार्टिलेज होता है। जब ये कार्टिलेज घिस जाता है या ओवर यूज के कारण डैमेज हो जाता है, तो तिबिया बोन के मूवमेंट में ऑब्स्ट्रक्शन होता है, व्हिच प्रोड्यूस ए साउंड ऑफ क्लिकिंग या आप क्रैकिंग साउंड बोल सकते हो, ये प्रोड्यूस होता है। अब दूसरा जो रीज़न है पैथोलॉजिकल रीज़न ऑफ क्रेपिटस इज ऑस्टियोआर्थराइटिस। ऑस्टियोआर्थराइटिस में जो कार्टिलेज होता है हमारे दो बोन के बीच में, वो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम एज वी ग्रो ओल्ड वो डैमेज हो जाता है और वो घिस जाता है। इसके वजह से क्या होता है, बोन का मूवमेंट प्रॉपरली नहीं हो पाता है, व्हिच लीड्स टू ए क्रैकिंग साउंड अलोंग विद द पेन। पटेला फेमोरल पेन सिंड्रोम और ऑस्टियोआर्थराइटिस बहुत हद तक इम्प्रूव हो पाएंगे अगर हम नी के जो सराउंडिंग मसल्स है उसको स्ट्रेंथन करें। तो नी के जो सराउंडिंग मसल्स है उसको स्ट्रेंथन करने से हमारे नी पे जो प्रेशर आएगा वो कम हो जाएगा, जिससे हमारा पेन भी कम होगा और ये जो सिचुएशन है, जो कंडीशन है, वो भी इम्प्रूव हो पाएगा। साइमल्टेनियसली हमें क्वाड्रिसेप, ग्लूट्स और हिप्स मसल्स को भी स्ट्रेंथन करने की जरूरत है। अब चलिए जानते कुछ एक्सरसाइज के बारे में जिसे करने से रेगुलरली आपकी मसल स्ट्रेंथनिंग होगी, जिससे आपका फाइनली ऑस्टियोआर्थराइटिस और पटेला फेमोरल पेन सिंड्रोम इम्प्रूव हो पाएगा। अब पहला एक्सरसाइज है बॉडी वेट चेयर स्क्वाट्स। अब दूसरा एक्सरसाइज है फायर हाइड्रेंट। जैसे ही आप ये एक्सरसाइज प्रॉपरली कर पाते हैं, आप रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए बैंड का भी मदद ले सकते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज है सिंगल लेग हिप डोमिनेंट स्क्वाट। सिंगल लेग हिप डोमिनेंट स्क्वाट में आपको हिप को पीछे पुश करना है व्हाइल गोइंग डाउन। नेक्स्ट है हिप ब्रिज। नेक्स्ट एक्सरसाइज है लाइन लेग कर्ल। जैसे ही आप लाइन लेग कर्ल प्रॉपरली कर पा रहे हैं, उसके बाद इसकी रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए आप थेरा बैंड या रेजिस्टेंस बैंड का भी इस्तेमाल कर पाएंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज है बैंडेड लाइन लेग रेज। नेक्स्ट एक्सरसाइज है साइड लाइन बैंडेड लेग एब्डक्शन। इसको आपको हर एक लेग के लिए इंडिविजुअली करना पड़ेगा। जैसे ही ये आप सारे एक्सरसाइज को रेगुलरली करेंगे तो आपकी जो नी पेन है, ये नी से जो नॉइज़ होती है वो घट जाएगी। हाउएवर आई विल ऑलवेज रिकमेंड कि आप डॉक्टर से जाके फिजिकली एग्जामिन करवा ले अगर आपको कोई भी नी में पेन है या स्वेलिंग है, क्योंकि फिजिकली एग्जामिन करने के बाद ही पता लग पाएगा कि व्हाट इज़ द रियल रीज़न ऑफ द इशू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूलें। फॉर ऑनलाइन कोचिंग आप मुझे इंस्टा पे भी डीएम कर सकते हैं या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। मिलते हैं जल्दी और एक फिटनेस रिलेटेड वीडियो में। टिल देन ईट क्लीन एंड स्टे स्ट्रांग।